अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गाड़ी है टोयोटा करोला 15 मॉडल है मेरे ख़्याल से। गाड़ी में मसला है, गाड़ी स्टार्टिंग लंबी करती है। तो अभी सेल्फ़ लगाते हैं और मैंने इसको गेज लगाई हुई है फ्यूल पंप का प्रेशर चेक करने के लिए, और इसका लीक डाउन टेस्ट भी चेक करेंगे। ठीक है, अभी इसका टोटल प्रेशर भी चेक हो जाएगा और दूसरा इसका मसला भी पता लगेगा कि फ्यूल पंप में या फ़िल्टर में है या कि इसके इंजेक्टर लीक हैं। तो गेज अभी लगा दी है और इसका जो प्रेशर है ये 40 PSI अब आ रहा है, तकरीबन 50 है, लेकिन अभी ये आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि अभी सेल्फ छोड़ा हुआ है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता आप देख सकते हैं कि ये नीडल नीचे की तरफ आएगी। तो ये होता है इसका लीक डाउन टेस्ट। तो मैनुअल के मुताबिक ये 21 PSI से अबव इसका प्रेशर होना चाहिए तकरीबन 10 मिनट या 15 मिनट के बाद। तो अभी इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं और देखते हैं कि इसका प्रेशर आके कहाँ पे रुकता है, और 10 मिनट के बाद चेक करते हैं। ठीक है जी, आप देख सकते हैं कि स्विच वगैरह नहीं लगा हुआ इसका, और उसी वक्त का इसे 10 मिनट हो गए हैं छोड़ा हुआ है। तो अब इसका चेक करते हैं प्रेशर कितना खड़ा है। 21 PSI से अबव होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं इसका जो प्रेशर है ये तकरीबन 12 या 15 PSI है। तो इसका जो मसला है ये है फ्यूल पंप में है, या उसका रेगुलेटर वाल ख़राब है, या फिर उसका फ़िल्टर लीक है। तो वो खोलते हैं और चेक करते हैं। तो अगर इसका ये जो प्रेशर है 21 PSI से अबव खड़ा होता तो फिर इसके इंजेक्टर लीक होने थे। तो ये आप देख सकते हैं कि ये इसका रेगुलेटर वाल है। फ़िल्टर इसका चेक किया है, वो बिल्कुल क्लियर है, उसमें लीकेज वगैरह नहीं है। तो इसका जो रेगुलेटर वाल है ये प्रेशर को रोक के नहीं रखता और प्रेशर कम हो जाता है। तो इंजेक्टरों को प्रॉपर स्प्रे करने के लिए और गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए 21 PSI का स्टार्टिंग के वक्त प्रेशर चाहिए होता है। तो अभी इसे रेगुलेटर वाल को लगाएंगे, चेंज करेंगे, और फिर इसका लीक डाउन टेस्ट दोबारा से चेक करेंगे। सलब तो जब ऐसे फिटिंग होगी सल हमारी फ्यूल पंप की फ़िटिंग मुकम्मल हो चुकी है जी। तो अब दोबारा से इसे सेल्फ लगाएंगे और प्रेशर भी चेक करते हैं, और इसका दोबारा से लीक डाउन टेस्ट करेंगे कि दोबारा तो नहीं इसका प्रेशर कम होता।
21 PSI से अबव इसे रहना चाहिए। जब आप सेल्फ लगा के छोड़ देते हैं या आधा घंटे के बाद या 2 घंटे के बाद या 5 घंटे के बाद आप सेल्फ लगाते हैं तो 21 PSI से अबव इसका प्रेशर होना चाहिए इस जो इंजेक्टर लगे होते हैं उस नली में। तो अब इसे 10 मिनट के बाद दोबारा देखते हैं कि कितना प्रेशर इसका आता है। तो अभी 10-15 मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 21 PSI से अबव है और तकरीबन 30-35 PSI है। तो गेज में भी थोड़ा सा मसला है, तो ये तकरीबन 30 बनता है क्योंकि 10 PSI पे तो गेज वैसे ही खड़ी रहती है। तो अब ये क्लियर है। तो अब इसे लगा के गाड़ी को करेंगे स्टार्ट, और स्टार्ट करने के बाद गाड़ी को फिर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे और आधे घंटे के बाद फिर दोबारा सेल्फ लगा के देखते हैं हमारा स्टार्टिंग वाला मसला हल होता है या नहीं। तो अभी फाइनली गाड़ी स्टार्ट है क्योंकि इसका रेगुलेटर वाल्व का मसला था वो चेंज कर दिया है। तो अभी इसे ऐसे ही छोड़ते हैं और आधे घंटे के बाद इसे दोबारा सेल्फ लगा के चेक करेंगे कि हमारा मसला जो स्टार्टिंग वाला है वो हल हुआ है या नहीं। तो 30 मिनट हो चुके हैं जी। तो सेल्फ लगा के चेक करते हैं। लो जी, गाड़ी मुकम्मल हो चुकी है। तो एक और गाड़ी है, तो इसमें दो ही मसले होते हैं। एक तो या तो इंजेक्टर लीक होंगे या फ्यूल फ़िल्टर लीक होता है या रेगुलेटर वाल्व में मसला होता है। ये दूसरी गाड़ी है, 17 मॉडल या 18 मॉडल है। तो इसका जो लीक डाउन टेस्ट था वो चेक कर लिया है। इसकी भी स्टार्टिंग लंबी है। तो इसके जो इंजेक्टर हैं ये बाहर निकाले हैं। तो ये देसी जुगाड़ सा है, इस तरह से इंजेक्टर लगा लेते हैं हम और सेल्फ लगाते हैं। जो इंजेक्टर लीक होगा वो फौरी हल्का हल्का उसमें से पेट्रोल आपको नज़र आएगा निकलता हुआ। तो अभी सेल्फ लगा रहे हैं तो ये तकरीबन सारे इंजेक्टर इसके लीक हैं। हल्का हल्का जो पेट्रोल है वो इसमें से नज़र आ रहा है निकलता हुआ, क्योंकि मोबाइल वाला कैमरा तो इसमें से सही तरह से नज़र नहीं आ रहा और हवा भी चल रही है। अगर थोड़ा बहुत निकलता भी है पेट्रोल तो वो साथ के साथ खुश्क होता रहता है। तो इसके इंजेक्टर में मसला है, इसके इंजेक्टर चेंज करेंगे क्योंकि इसमें स्टार्टिंग का सिर्फ दो ही मसले होते हैं, या तो फ्यूल फ़िल्टर का या रेगुलेटर वाल्व का या फिर इसके इंजेक्टर लीक होते हैं, तब स्टार्टिंग लंबी करती हैं। तकरीबन 90% आपको यही मसला मिलेगा इन गाड़ियों में। उसके अलावा भी कुछ और हो सकता है लेकिन ज़्यादातर यही आपको मिलेगा। तो ये आप देख भी सकते हैं कि इंजेक्टर कुछ नज़र आ रहे हैं, मोबाइल से फोकस नहीं हो पा रहा मोबाइल से, और हवा भी चल रही है जिसकी वजह से सही तरह से नज़र नहीं आ रहा। तो इसके इंजेक्टर चेंज करेंगे और इसे भी तकरीबन 2 घंटे के बाद स्टार्ट करेंगे, क्योंकि कस्टमर कह रहा था कि ये 2 घंटे या 1 घंटे के बाद गाड़ी स्टार्टिंग लंबी कर लेती है। इसका जो लीक डाउन टेस्ट है फ्यूल पंप का वो बिल्कुल ओके था, उसका प्रेशर भी ठीक था और वो 21 PSI से कम नहीं कर रहा था प्रेशर। तो अभी इसके इंजेक्टर चेंज करेंगे और इंजेक्टर चेंज करके दोबारा गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं 2 घंटे के बाद। तकरीबन 120 मिनट यानी कि 2 घंटे हो चुके हैं। तो अभी स्टार्ट करके देखते हैं गाड़ी को। तो कस्टमर थोड़ा सा वहमी सा, तो वो कहता कि मैं आज सारा दिन इधर हूँ, मैंने गाड़ी ओके चाहिए मुझे। तो पहले भी इसे मैंने स्टार्ट करके देखा 1 घंटे के बाद, बिल्कुल स्टार्टिंग ठीक थी। अब 2 घंटे के बाद देख रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके है जी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और दुआओं में भी याद रखिएगा।